तो दोस्तों यह ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिक आयरन है जो कि ख़राब हो चुका है। दोस्तों ख़राब हो चुका है तो इसको कैसे चेक करना है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सप्लाई वायर को आप मल्टीमीटर से बजर मोड में सेट करके चेक करेंगे तो रीडिंग आता है, सही रहता है। लेकिन इसमें कोई रीडिंग नहीं आ रहा है क्योंकि ये ख़राब हो चुका है। अब इसको आपको कैसे ठीक करना है तो चलिए मैं इस छोटे वीडियो में बताता हूँ। आपको सबसे पहले ओपन करना है और यहाँ पर जो 3 वायर है तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट यहाँ पर कॉइल को चेक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर रीडिंग बता रहा है, लेकिन सप्लाई वायर से रीडिंग नहीं बता रहा है, यहाँ से रीडिंग बता रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसका कॉइल सही है, इसका सप्लाई वायर ख़राब है। तो यहाँ पर आपको सप्लाई वायर को चेंज कर देना है। तो चलिए हम इसका सप्लाई वायर को चेंज करते हैं। तो यहाँ पर बीच वाली पॉइंट ग्रीन वाली अर्थिंग का है और जो ब्लैक और रेड है वह फेज न्यूट्रल का। तो यहाँ पर हम चेक करके आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं हमारा रीडिंग आ रहा है। इसका फुल वीडियो देखने के लिए नीचे क्लिक करें।